क्या इधर आ जा। कल सुने तेर पता नहीं लगती कोई दिक्कत नहीं है ना इसका केबल ये लगेगी तो केबल बनने के बाद ही लगेगी। ये आपने ऊंचे रखा लकड़ी ऊंची लगा दी। नहीं ये बताइए कैसे जैसे आपने ये तो प्लास्टर ये आपने नहीं किया वो अच्छा अच्छा ठीक प्लास्टर तो करवाना है करवा सकते हो। अरे वो तो आएगा उससे उसका थोड़ा सा काम है ठीक है मैंने आपसे पूछा तो फिर प्लास्टर ही होगा हाँ प्लास्टर तो होना है तो उसके बाद जो स्टार्टिंग लगानी है ना जो लगेगी तो केबल के बाद लगेगी। पहले तो वो लकड़ी नहीं खड़ी ठीक है